गर्मी में अपने बर्ड्स की केयर कैसे करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, गर्मी दिन पे दिन बढ़ती जा रही है और आज मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जिसको फॉलो करके आप अपने बर्ड्स को गर्मी से बचा सकते हो। पहले तो आपको अपने बर्ड्स की कॉलोनी या केज का टेम्परेचर मेंटेन करना है ताकि ज्यादा गर्मी से बर्ड्स की डेथ न हो, और टेम्परेचर मेंटेन के लिए कूलर भी लगा सकते हो। वीक में 2 से 3 बार सभी बर्ड्स को इलेक्ट्रोल या ORS भी दे सकते हो, और इसे देने से जो बर्ड वीक फील कर रहा है इससे उसको एनर्जी मिलेगी। साथ ही आप उनको खीरा, ककड़ी, तरबूज दे सकते हो जिससे आपके बर्ड्स को पानी की कमी नहीं होगी। और उनको हेल्दी डाइट भी देनी है, जैसे कि भीगे हुए रोटी और भीगे हुए चने या गेहूं, और ये सब फॉलो करके आप अपने बर्ड्स को गर्मी से बचा सकते हो। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना।